तो गाइस मैंने बहुत सारे एम्पलीफायर बोर्ड टेस्ट कर लिए, लेकिन कभी खुद का कोई एम्पलीफायर बोर्ड नहीं बनाया। तो चलो एक सिंपल सा एम्पलीफायर बनाते हैं। उसके लिए मुझे इतना सारा सामान चाहिए। सबसे पहले मैं TDA 2030 IC को स्ट्रिंग में अच्छे से फिक्स कर लेता हूँ। फिर एक रजिस्टर लेना और इसके पहली पिन पर सोल्ड कर देना है। इसके बाद एक कैपेसिटर भी इसी पिन पे सोल्ड कर देना है। अभी एक और कैपेसिटर लेके इसकी थर्ड पिन पर सोल्ड कर देना है। इसके बाद रजिस्टर को कैपेसिटर के माइनस पॉइंट से जोड़ देना है। अभी मैं एक और रजिस्टर लेता हूँ और इसके सेकंड पिन और थर्ड पिन पर सोल्ड कर देता हूँ। अभी एक 63 वोल्ट का कैपेसिटर लेना है और इसको IC के फोर्थ पिन पे और ग्राउंड पिन पे सोल्ड कर देना है। अब इसको पावर सप्लाई देने के लिए मैं IC के लास्ट पिन पर और ग्राउंड पिन पर 2 वायर लगा देता हूँ। तो गाइस एम्पलीफायर बनके रेडी है। चलो इसमें स्पीकर कनेक्ट करके इसका साउंड टेस्ट करते हैं। और जब तक मैं स्पीकर कनेक्शन करता हूँ तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि गाइस आप लोग वीडियो देखते हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो। ऐसी ही मजेदार वीडियो लाता रहूंगा। और अभी मैंने इसमें एक ब्लूटूथ कनेक्ट कर दिया और आप लोग इसका साउंड सुनिए। Bluetooth mode here. Kamu kakak, berat pun, singgah, DJ